Once upon a time, there were four little rabbits, and their names were Flopsy, Mopsy, Cottontail, and Peter. They lived with their mother in a sandbank, underneath the root of a very big fir tree. "Now, my dears," said Mrs. Rabbit one morning, "I am going to buy some bread. You may go into the fields or down the lane, but don't go into Mr. McGregor's garden." Flopsy, Mopsy, and Cottontail, who were good little bunnies, went down the lane to gather blackberries. But Peter, who was very naughty, ran straight away to Mr. McGregor's garden and squeezed in from under the gate. First he ate some lettuce and some French beans, and then he ate some radishes. Then, feeling rather sick, he went to look for some parsley. But whom should he meet but Mr. McGregor? Mr. McGregor was on his hands and knees, planting cabbages. But he jumped up and ran after Peter, waving a rake and calling out, "Stop, thief!" Peter was most dreadfully frightened. He rushed all over the garden, for he had forgotten the way back to the gate. Unfortunately, he ran into a gooseberry net and got caught by the large buttons on his blue jacket. Mr. McGregor came up with a sieve, which he intended to pop upon the top of Peter, but Peter wriggled out just in time. He rushed into the tool shed and jumped into a can. It would have been a beautiful thing to hide in, had it not had so much water in it. Mr. McGregor was quite sure that Peter was somewhere in the tool shed, perhaps hidden underneath a flower pot. He began to turn them over, one by one. "I am going to find you and teach you a lesson," he called out. Just then, Peter sneezed. Mr. McGregor was after him in no time. But Peter jumped out of a window. The window was too small for Mr. McGregor, and he was tired of running after Peter. He went back to his work. Peter never stopped running or looking behind him till he got home. He was so tired that he flopped down upon the nice soft sand on the floor of the rabbit hole. Peter was not very well during the evening. His mother put him to bed and gave him a dose of chamomile tea. But Flopsy, Mopsy, and Cottontail had bread and milk and blackberries for supper. अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. एक आप पिक्चर में देख सकते हैं, चार रैबिट हैं, फ्लॉसी, मॉप्सी, कॉटन टेल एंड पीटर नाम थे उनके. और वो एक दिन ऐसे ही मस्त से अपने यहाँ पे घर के पास खेल रहे थे. तो उनकी जो मम्मी है वो उनके साथ रहती है. एक जो बड़ा सा ट्री है उसके नीचे उन्होंने गड्ढा करके वो बिल में रहते हैं. तो मिसेस रैबिट उनको बोलती है कि देखो मैं अब मार्केट में जा रही हूँ, आप लोग घर में ही अच्छे से रहना, कोई किधर नहीं जाना है. अगर बाहर जाना है तो फील्ड में जा सकते हैं, वो जो रस्ते के साइड में है. लेकिन जो मिस्टर मैकग्रेगर का जो गार्डन है वहाँ पे कोई भी नहीं जाएगा. फ्लॉपसी, मॉप्सी एंड कॉटन टेल जो है वो बहुत ही आज्ञाकारी बच्चे, मतलब रैबिट्स थे, तो वो बराबर ब्लैकबेरीज के गार्डन की तरफ चले जाते हैं जो रस्ते के साइड में नीचे की तरफ है. और लेकिन ये पीटर जो है ये बहुत ही नॉटी बच्चा है. इसको तो नहीं, उसको तो मैकग्रेगर के गार्डन में जाना था, तो वो सीधा चला गया जम करके. गेट के नीचे से वो निकला और पहुंच गया मिस्टर मैकग्रेगर के गार्डन में. वहाँ पे सबसे पहले उसने ककड़ी, थोड़े से बीन्स वगैरह जो फ्रेंच बीन्स थे वो उसने खा लिए. फिर रेडिशेस खाना चालू कर दिया. जैसे वो उसने फ्रेंच बीन के बाद वो रेडिश खाया तो उसके पेट में गड़बड़ी सी होने लगी थी. उसको कुछ अलग अच्छा नहीं लग रहा था. जब वो और पार्सले के लिए जाने लगा तो उसको मिस्टर मैकग्रेगर दिख गए. मैकग्रेगर ने पीटर को देखा, वो उनके हाथ, वो कैबेज को प्लांट कर रहे थे तो उनके हाथ और
नीट जो थे वो जमीन पे थे, तो वो फिर भी जंप करके पीटर के पीछे पीछे भागे। उनके हाथ में एक रैक था और वो उसको बोल रहे थे, चोर चोर चोर, रुक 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 तू, मैं तुझे पकड़ूंगा। पीटर लेकिन बहुत डर गया था, वो डर के मारे ये भी भूल गया था कि वो कहाँ से गेट के अंदर आया था और वहाँ उसको कहाँ से बाहर निकलना है। वो इधर उधर भाग रहा था। भागते भागते फिर वो बेचारा एक जो उसका जो बटन उसने जो कोट पहना था उसका जो बटन था वो नेट के अंदर घुस गया और वो अटक गया। जैसे ही वो अटक गया तो मिस्टर मैकग्रेगर जो है वो अपने पास जो ऐसे पीटर के जैसे रैबिट को पकड़ने के लिए एक छलनी जैसा औजार को लेके आ गया। लेकिन तब तक जो पीटर था वो शर्ट में से बाहर निकल गया, शर्ट उधर ही पट गिरने दिया और वो क्या किया, वो पानी डालने का जो रहता है छलनी उसके अंदर वो घुस गया। पानी बहुत कम था इसलिए उसको कुछ मतलब वो पानी में डूबा नहीं, वो अंदर से देख रहा था। तो मिस्टर मैकग्रेगर जो है उनको पता था कि यहीं पे ये टूल शेड है, यहीं पे कहीं पे तो वो छुपा है। उन्होंने जो फ्लावर पॉट रखे थे वो एक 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 करके उठाए और बोला, आज तो मैं तुमको छोड़ूंगा नहीं, आज अच्छे से तुमको पकड़ूंगा और मैं तुमको अच्छे से पनिशमेंट दूंगा करके। वो बोल ही रहे थे तभी अंदर से जो पीटर सुन रहा था उसको छींक आ गई। वो छींका और फिर वो किटल से बाहर जंप करके एक छोटी सी जो विंडो थी उस शेड में उसमें से निकल पड़ा। इस दौरान वो तो इतनी छोटी सी विंडो थी कि मिस्टर जो मैकग्रेगर है वो वहाँ से निकल नहीं सकते थे। वो बाहर आए इस भागा दौड़ी में, वो तो पहले से बुड्ढे थे और वो काम भी कर रहे थे, इसके कारण वो थक गए। थकने के बाद वो रुक गए। तब तक ये जो पीटर था ये बहुत दूर जा चुका था और अभी मिस्टर मैकग्रेगर ने सोचा, जाने दो इसके पीछे क्या लगना, वो अपने काम पे चले गए। पीटर इतना बदेज दौड़ा कि उसका घर आ गया। घर आने के बाद वो जैसे ज़मीन पे लेटा, जो नाइस सॉफ्ट बेड था उसका फ्लोर था वहाँ पे सो गया, उसके रैबिट होल में सो गया। तो उसको तो अच्छा नहीं लग रहा था। इवनिंग भी हो गई, मम्मी घर पे भी आ गई, मम्मी ने उसको देखा तो उस मम्मी ने उसको कैमोमाइल का जो टी बना के उसको दे दिया। यहाँ पे जो है दूसरे जो भाई है फ्लॉपसी मॉपसी कॉटन टेल ये अच्छे से ब्लैकबेरीज एंड मिल्क एंड ब्रेड खा रहे थे, लेकिन पीटर को सफ़र करना पड़ा। ऐसी थी दोस्त ये स्टोरी।